बच्चे ध्यान से सुनो। कक्षा 3 कार्य पुस्तिका से है। सारे बच्चों को एक एक दो शब्द लिखने हैं। चलो आर्या लिखो, एक रिश्तेदार का नाम, एक पक्षी का नाम। ठीक? हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड। चलो चलो दूसरे को दो अब। चलो जाओ जाओ प्रिया। वेरी गुड। चलो चलो विवेक जाओ, विवेक। वेरी गुड। जो पक्षी और रिश्तेदार लिखे गए हैं उसमें दोहराना नहीं है। चलो अनुष्का लिखो बेटा, अनुष्का। वेरी गुड। चलो पक्षी लिखो, पक्षी का नाम लिखो। बहुत अच्छा आप लोगों ने किया, बहुत बढ़िया। तो आप लोग समझ लीजिए ना ग्रिड से कैसे शब्दों को खोजा जाता है। समझ लीजिए ना सारे बच्चे। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।